गाइस, इस लड़के को आज बाहुबली की कुल्हाड़ी मिलती है। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। यह कुल्हाड़ी को देखकर बहुत खुश हो जाता है, लेकिन कुल्हाड़ी में जंग लग चुकी है, क्योंकि जब बाहुबली युद्ध लड़ रहा था तब उसकी कुल्हाड़ी वहीं पर गिर गई थी। वहीं पड़े पड़े इसमें जंग लग गई थी, इसलिए यह लड़का आज इसे ठीक करने लगता है। जब तक यह कुल्हाड़ी को ठीक कर रहा है तब तक आप कमेंट में बताएं, क्या कटप्पा का बाहुबली को मारना सही था? इसने तो बहुत खतरनाक कुल्हाड़ी बना दी।